मूवमेंट होती है। अगर आप विंग्स को देखो तो विंग्स में एक देखिए मूवमेंट है, विंग्स कहीं ना कहीं मूवमेंट हो रही है विंग्स में। रीजन जो मुझे बताया मेरे कुछ फ्रेंड्स ने कि ये जब अच्छे खासे बादलों के बीच में जब भी आपकी फ्लाइट टकराती है बादलों से तो वो एक मूवमेंट होती है, वो एक वाइब्रेशन सी होती है। सो यही जो अभी मैं कंटिन्यू वो फील कर रहा हूँ, जो हमारी फ्लाइट में एक अजीब सी वाइब्रेशन सी हो रही है, जो हिल रही है। अब कंटिन्यू और विंग्स को देखो तो वो हिल जा रही है, देखो कंटिन्यू वो माई गॉड ओ माई गॉड ओ माई गॉड। अब ये देखो हमारी विंग्स तक में नहीं दिख रही है एंड अभी हम ओ माई गॉड शिट मैन कंप्लीट आई एम ब्लाइंड, आई कांट सी ओ माई गॉड ओ माई गॉड। आई एम सॉरी डियर, मेरे कुछ अब्यूजिंग वर्ड अगर निकल रहा है, सो सॉरी, आई एम सो सॉरी। अगर कुछ भी वर्ड मैं नहीं देना नहीं चाहता अगर कुछ निकल जाए सॉरी माई फ्रेंड्स। आई थिंक हमें बारिश हो रही है, बारिश हो रही है यहाँ बहुत तेज़ बारिश हो रही है फ्रेंड्स। अगर मैं ओ माई गॉड ओ माई गॉड ओ माई गॉड तेज़ बारिश हो रही है। अगर आप विंडो को अगर ध्यान से तो विंडो पे बारिश का छींटे ओ माई गॉड, यहाँ पर बहुत तेज़ बारिश हो रही है गोवा में। ओ माई गॉड ठंडर भी है काफ़ी ज़्यादा। ओ माई गॉड ये देख सकते हो, ये देखो बारिश दिख रही है बहुत तेज। इसके अगर अभी कोई भी पर्सन इस मंथ में अगर यूज़ करना चाहते हो तो हाँ अब ये देखो। अब मैं अब अगला नज़ारा देखो, बादल बिल्कुल लग रहा है। आई डोंट नो, मैं तो अगेन वेदर एंड अगेन मूवमेंट। मुझे नहीं पता दोस्तों कि आपको ये कितना आप कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे, लेकिन मैं काफ़ी ज़्यादा क्योंकि ये देखो अगेन हम बादलों के बीच में आके फंसे हुए हैं। ये जैसे ही बादलों के बीच में आते हैं फ्लाइट में आपकी एक वाइब्रेशन होती है, एक फ्लाइट चलता है, एक अजीब सी कंपन होती है, अजीब सी लाइक ऐसे समटाइम हमें वैसा हमें इंटरव्यू भी याद आ जाती है जिसकी ठीक है। ये हमारी फ्लाइट उन बादलों से हटती हुई बिल्कुल ही हमें कुछ भी नीचे का दिखाई नहीं दे रहा है कहीं। बस वेट करेंगे दोबारा या दोस्तों मैं बात कर रहा था, ये देख सकते हो ये बिल्कुल ही अभी हम दोस्तों सच में नहीं पता चल पा रहा है कि हम पहुँचे कहाँ पर हैं। जैसा लैंड करने वाले हैं, लैंड कब करेंगे ये नहीं पता है, बस हम घूमे जा रहे हैं। चलो अच्छा है। अभी हमारे अगेन से इन्होंने फ्लाइट को टर्न करवा रहे हैं यार, ये समझने की ओ माई गॉड ये देखो कंटिन्यू ये देखो